दोस्तों अगर आपका भी M90 Pro जो है वो चार्ज भी हो रहे हैं और कनेक्ट भी हैं और ऑन ऑफ भी हो रहे हैं, बट उसमें से एक साइड में आवाज़ आती है और एक एक में आवाज़ नहीं आती, यानी कि एक में साउंड आता है एक में नहीं आता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो मैं हूं अनवर अब्बास और आप देख रहे हैं AA5 टेक टिप्स। नए दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, और अगर मज़ीद कुछ पूछना हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। मैं 24 आवर्स में जो है ना वो आपको रिप्लाई ज़रूर करता हूँ। तो दोस्तों इसका जो है ये राइट साइड वाला जो है इसमें आवाज़ नहीं आ रही, ये इसमें आवाज़ आ रही है, इसमें साउंड है और इसमें साउंड नहीं है। तो देखते हैं इसमें दोस्तों 3 किस्म की जो है प्रॉब्लम हो सकती हैं, वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ कि इसमें क्या है। और दोस्तों से एक और गुजारिश है कि वो घबराते ज़रूर है इसको ओपन करते हुए। मैं कहता हूँ कि इसको ओपन करें, क्योंकि बहुत से दोस्तों के जो कमेंट आते हैं कि सर हमारी ये प्रॉब्लम है, हमारी ये प्रॉब्लम है, वो वीडियो ज़रूर देखते हैं लेकिन उनकी जो है शायद हिम्मत नहीं पड़ती कि इसको ओपन कैसे करें। तो आप बेखौफ होकर जो है इसको आप ओपन करें और इसको चेक करें, कोई मसला नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सबसे अहम चीज़ ये है कि अब आपने इसको इस तरीके से कोई भी चीज़ नाइफ वगैरह ले लें, उससे इसको ओपन कर लें। इसमें 3 मेजर जो है प्रॉब्लम हो सकती हैं जिसमें साउंड नहीं आता। ठीक हो गया, तो इसको ओपन करके चेक करते हैं कि देखते हैं क्या इसमें प्रॉब्लम है। तो इसको आपने बिल्कुल आराम आराम से इस तरीके से चारों तरफ से जो है इसको आपने ऊपर की तरफ उठाना है। इसमें लॉक होते हैं, बस आपने सिर्फ ये एहतियात करना है कि इसको आराम से इसको जो इस तरीके से ऊपर की साइड पे उठाना है, ये ओपन हो जाएगा। ये इस तरीके से आपने इसको ये खुल गया और इसको ये चेक कर लेते हैं, ये ओपन। ठीक है दोस्तों, ये इसका टच सिस्टम होता है और ये मैं साथ साथ आपको बता दूं इसमें जो है ये ठीक हो गया, ये जाली सी होती है ब्रास की, इसमें ये लगी हुई होती है और ये इसको ऊपर टच होती है। तो फिर ये जो है हमारी जो फिंगर से जो है इसमें बारीक सा सुराख होता है, तो ये यहाँ से जो है ये टच सिस्टम इसका जो है ऑन ऑफ होता है। तो इसको हम ऑफ कर लेते हैं। ये ऑफ हो गया, ठीक हो गया दोस्तों। इसको आपने इस तरीके से आपने देखना है। इसमें एक प्रॉब्लम तो ये हो सकती है कि जिसमें साउंड नहीं आता ना आपका, ये क्योंकि इसका है रिलेटेड जो है स्पीकर से रिलेटेड इसका सारा वर्क होता है साउंड का। अगर ये ऑफ हुआ हुआ होता है, ऑन नहीं हो रहा, तो फिर उसमें कई प्रॉब्लम होते हैं बैटरी वगैरह का। उस पर भी मैंने ऑलरेडी जो है वीडियो बनाई हुई है। दोस्तों सबसे पहले आपने इसकी जो है ये वायर चेक करनी है। ये देखें, ये वायर टूटी हुई है इसकी, ये आपको नज़र आ रही होगी। ये वायर जो है स्पीकर की इसकी डिस्कनेक्ट है। तो इसमें यही सबसे पहली जो है प्रॉब्लम, जो मेजर प्रॉब्लम आती है वो यही होती है कि आपका गिर जाता है जैसे, तो ये वायर वगैरह या इसकी डिस्कनेक्ट हो जाती है या बैटरी की हो जाती है। तो ये क्योंकि बिल्कुल हल्के से इनके जो है ये सोल्डरिंग आयरन से जो है टांके लगे हुए होते हैं, सोल्डर हुए हुए होते हैं, तो ये जो है यहाँ से जो है ये टूट जाते हैं। तो अब हम अच्छा दूसरे नंबर पे प्रॉब्लम ये होती है, क्योंकि इसमें 3 मेजर प्रॉब्लम्स होती हैं। नंबर एक के ये वायर का मसला होता है, दूसरा ये है कि ये स्पीकर, ये बहुत कम चांसेस होते हैं कि स्पीकर इसका ख़राब हो, बहुत कम चांसेस होते हैं। लेकिन अगर आप जैसे फ़र्ज़ कर लें इसको ओपन करते हैं, वायर्स लगी हुई हैं, लेकिन जो है ये फिर भी इसमें जो है ना साउंड नहीं आ रहा, तो उसके अंदर क्या होता है कि ये स्पीकर भी ख़राब हो सकता है, लेकिन वो बहुत कम चांसेस होते हैं। ज़्यादातर यही फॉल्ट आता है इसका वायर्स वगैरह का। तीसरा जो होता है वो ज़्यादातर ये होता है कि किसी और डिवाइस से आपका कनेक्ट हुआ हुआ होता है, एक पेयर हुआ हुआ होता है, तो उस वजह से भी नहीं आता उसको। तो आप रीसेट करें, 2 या 3 बार जो है आप रीसेट करेंगे तो वो फिर कनेक्ट हो जाते हैं, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। क्योंकि जिनको नहीं मालूम होता तो वो यही समझते हैं कि पता नहीं हमारे एक में आवाज़ आ रही है, एक में आवाज़ नहीं आ रही है, एक में साउंड आ रहा है, एक में नहीं आ रहा, तो शायद एक जो है वो प्रॉब्लम कर रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है। आप सबसे पहले इसको रीसेट करेंगे। रीसेट करने के बाद जो है फिर आपने उसका तरीका मैंने बताया हुआ है, उस पर वीडियो बनी हुई है, आप वॉच कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसको ओपन करने से पहले जो है वो आपने रीसेट करना है। अगर फिर भी कनेक्ट नहीं होता, साउंड नहीं आता, तो फिर आपने इसको ओपन करना है।
ठीक हो गया दोस्तों। तो ये मैं इसको जो है लगा कर चेक करता हूँ। ये इसकी जो है वायर, ये देखें, ये यहाँ पे लगेगी, क्योंकि बहुत से दोस्तों को नहीं समझ आएगी कि पता नहीं कहाँ पे इसका जो है ये कहाँ पे लगनी है, क्योंकि टांका टूटा हुआ है इसका। तो आप ये देखें, ये इसका नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। ये साइड जो है नेगेटिव है और ये पॉजिटिव, और ये जो है ये बैटरी की वायर्स है, नेगेटिव और पॉजिटिव। ठीक हो गया दोस्तों। ये मैं सोल्डरिंग करके फिर इसको चेक कर लेते हैं। दोस्तों आपने इस तरीके से इसको वायर को पकड़ना है, और ये यहाँ से जो है इसके जो बिल्कुल जो पॉइंट है उस पर आपने वायर को छील के जो है इस पर लगा के और फिर आपने सोल्डरिंग करनी है, और बहुत एहतियात से। आप ये सब लोग खुद कर सकते हैं, बहुत आराम से कर सकते हैं दोस्तों। और जो हमारी फीमेल वगैरह हैं वो भी ये काम कर सकती हैं, क्योंकि ये इतना मुश्किल काम नहीं है। अगर आप फ़र्ज़ कर लें आपके पास कोई चीज़ नहीं है, कोई सोल्डरिंग आयरन वगैरह नहीं है, तो करीबी आप जो है मोबाइल रिपेयरिंग की दुकान पे आप जाकर जो है ये, क्योंकि आपको फ़ॉल्ट मालूम होगा। तो ये देखें, ये मैंने इस पर सोल्डरिंग कर दिया। तो ये फ़ॉल्ट आपको मालूम होगा तो आपके लिए परेशानी नहीं होगी, क्योंकि आप वहाँ जाके कहोगे सर ये हमारा जो है ये अपना टांका लगा दें, ये सोल्डरिंग कर दें, तो वो फौरी तौर पे कर देंगे। क्योंकि अगर आप वैसे लेकर जाएंगे सर ये ख़राब हो गया, तो वो फिर और उसके चार्जेस बताएंगे, फिर वो टाइम मांगेंगे। तो उससे जो है परेशानी से बचने के लिए जो है आप इसको ओपन करें, चेक करें कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, और फौरी तौर पे जो है वो आप नज़दीकी किसी भी शॉप वगैरह पे चले जाएं और वहाँ पे जाकर जो है ये सोल्डिंग करवा लें। अगर आपके पास है तो वैसे तो मैं तो एडवाइज़ यही करता हूँ सबको कि अपने आप जैसे प्लास पेचकस वगैरह आपके पास स्क्रू ड्राइवर वगैरह घर पे होते हैं, तो आप ये भी एक जो है ना सोल्डरिंग आयरन जो है वो आप अपने घर ज़रूर रखें, क्योंकि घर के बल्ब वगैरह और बहुत सी कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें जो है आप वो इससे रिपेयर कर सकते हैं। तो ये दोस्तों ये वायर जो है ये आपने अंदर करनी है, ताकि जो है ये डिस्कनेक्ट ये भी ना कट जाए। तो जब आप ये इसका कवर लगाते हैं, क्योंकि ये भी इसका जो है प्रॉब्लम हो जाता है, ये भी यहाँ से कट जाती है, तो इसको भी आपने बचाना है। बस ये इसमें कोई ऐसा परेशानी वाली बात नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं है कि जो आप नहीं कर सकते, ये आप आराम से अपने घर में कर सकते हैं बिल्कुल। ठीक हो गया दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। मज़ीद कुछ पूछना हो तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। मैं 24 घंटे में जो है ना वो आपको 24 आवर्स में ज़रूर आपको जो है रिप्लाई करूँगा। ठीक हो गया दोस्तों, बहुत शुक्रिया। और ये देख लें, ये इस तरीके से फिटिंग होती है इसकी, और ये यहाँ पे इसके पॉइंट्स बने हुए होते हैं फिट होने के। तो ये जब बिल्कुल सही से फिट हो जाएगा, और ये देखिए ये यहाँ पे जो है इसकी पिनें निकलती हैं, जो चार्जिंग पिनें हैं, इसको आपने बड़े एहतियात से जो है इसको यहाँ पे लगाना है, ताकि ये यहाँ पे जो है ये लग जाए। तो ये बिल्कुल फिट हो गया, और इस पे आपने जो है वो कैप लगा देना है। ये इस तरीके से, और ये देखिए ये बंद हो गया और ये ऑन भी हो गया। और इसमें हम लगा कर देख लेते हैं कि इसकी चार्जिंग शुरू हो गई है।